أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جلار نے دیکھا قبضے کی طرف غیثے جلار نے دیکھا بھائی کا رو کر شہ ابرار نے دیکھا کہ ارض بڑا داغ نمک خوار نے دیکھا تیغوں سے عجب سرد رواں کٹ گیا کا واللہ کے دل سے الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على شفيع المذنبين وحبيب إله العالمين العبد المؤيد والمنصور المسدد المصطفى الأمجد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد وعترته الطيبين الطاهرين الأئمة الهداة المهديين الراشدين المعصومين المنتجبين لا سيما على بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين اللهم أجل فرجه ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وقرآنه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام صلوات اس بات کا تذکرہ تو کئی مرتبہ کیا جا چکا ہے کہ ایام عزا کی ان مجالس میں سننے والوں کے لیے آواز کا مسئلہ بہرحال رہے گا. اگرچہ بعض مومنین کرام نے یہ اطلاع بھی دی ہے کہ شاید یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے جتنا میں سمجھ رہا ہوں, اور اگر یہ اطلاع صرف میرا حوصلہ بڑھانے کے لیے نہیں تھی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ واقعاً خواتین کے حصے میں کوئی دوسرا مسئلہ ہوگا, شاید وہی مسئلہ ہو جس کا تذکرہ مرحوم مولانا غلام عسکری صاحب اکثر کیا کرتے تھے کہ کسی بادشاہ نے یہ اعلان کروایا کہ جو آدمی دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ بولے گا اسے انعام دیا جائے گا, اور پہلا انعام اس کو ملا جس نے یہ کہا کہ کسی مقام پر دو عورتیں بیٹھی تھیں اور خاموش تھیں. ہو سکتا ہے کہ اسی قسم کا کوئی مسئلہ ہو, ورنہ میرے کانوں تک جو اطلاعات آئیں اس شکایت کی کوئی گنجائش نہیں تھی. ایک مومنہ نے بڑے جلال کے عالم میں یہ لکھا کہ آپ ہر تقریر میں جو باغ زہرا میں ہو رہی ہے یہ اعلان کر رہے ہیں کہ مسئلے کا باقی حصہ یا باقی مسائل شہداء کربلا کی مجلس میں بیان ہوں گے, اور مجھے ایک مرتبہ بھی یہ جملہ یاد نہیں آ رہا
کہ کبھی کسی مسئلے یا مسائل کے بارے میں یہ کہا ہو کہ اس کا باقی حصہ یا اس کی تفصیل شہداء کربلا کی مجلس میں آئے گی. یہاں کا عنوان ہی الگ ہے, وہاں کا عنوان ہی الگ ہے, اور اتنا فرق ہے دونوں جگہ کی مجالس میں کہ یہ ناممکن چیز ہے کہ کسی مسئلے یا مسائل کو آدھا یہاں اور آدھا وہاں بیان کیا جائے. شاید ہو سکتا ہے کہ یہ جو میں بار بار کہتا ہوں کہ مصاحب تفصیل کے ساتھ وہاں آئیں گے تو اسے مسائل سمجھا گیا. بہرحال اگر یہ غلط فہمی ہے تو میں واضح کر دوں کہ باغ زہرا کی ان مجالس میں جو مسئلہ بھی ہے مکمل طور پہ انہی مجالس میں آئے گا, اور اگر نامکمل رہ گیا تو بشرط حیات آئندہ سال کی مجالس میں آ جائے گا, لیکن بہرحال اسی سلسلہ مجالس میں اس کو مکمل کیا جائے گا. کسی اور خاتون کا اعتراض مجھ تک پہنچا کہ یہ جو مسئلہ بیان کیا گیا کہ چار کمرے کے فلیٹ میں رہنے والے کے لیے ضروری ہے کہ وہ بیچ کے دو کمرے کا فلیٹ لے لے, یہ بھی مسئلہ کبھی یہاں اس انداز سے نہیں بیان ہوا, بلکہ سال گزشتہ تو ہمارا عنوان ہی یہ تھا, جس کی مزید کچھ تشریح آج کی مجلس کے آخر میں یا کل کی مجلس کے شروع میں آئے گی. کہ والدین کی یہ ذمہ داری ہے کہ جتنی زیادہ سہولتیں اپنی اولاد کو پہنچا سکتے ہوں پہنچائیں. زیادہ سے زیادہ مجھے یہ یاد آ رہا ہے کہ پہلی محرم کی مجلس میں میں نے یہ عرض کیا تھا بطور مثال کہ اگر کسی کے دل میں دوسروں کی ہمدردی ہے اور وہ کوئی فلاح کا, بہبود کا, ویلفیئر کا, معاشرے کی بہتری کا کام کرنا چاہتا ہے تو بجائے اس کے کہ عزائے امام کے خرچے میں کمی کرے, بجائے اس کے کہ عزاداری کے خرچوں میں رکاوٹ ڈالے, وہ اپنے ذاتی خرچے کو روکے اور اس کام کو انجام دے جو اس کے خیال میں بہت ضروری ہے. لیکن یہ کبھی نہیں کہا گیا کہ آپ اپنے مکان کو بیچے. پروردگار آپ لوگوں کی حالت کو اور بہتر بنائے, شرط بہتر سے بہتر زندگی کو گزارنا جائز ہے جب تک کہ اسراف یا فضول خرچی تک نوبت نہ آ جائے. اور اس کے علاوہ چھوٹی موٹی اور باتیں تو آ رہی ہیں, ان تمام باتوں کا مقصد یہ ہے کہ یا میری آواز صحیح نہیں پہنچ پا رہی ہے اور یا خواتین ان مجالس کے مقصد کو نہیں سمجھ پا رہی ہیں اور اپنی باتیں اور اپنی دوسری مصروفیات جاری رہتی ہوں گی, تو گزارش یہ ہے کہ بہرحال میری طرف سے یہ اصرار بھی نہیں ہے کہ جو مجلس میں آئے وہ مجلس سنے ہی. آرام کرنے کی اجازت بھی ہے, نیند لینے کی اجازت بھی ہے, سونے کی اجازت بھی, لیکن گزارش ہے تو اتنی کہ نامکمل بات اگر آپ نے سنی ہو تو فوراً اعتراض نہ کر دیں. اس اعتبار سے کہ یہ بھی ان خرابیوں میں سے ایک خرابی ہے کہ جو اولاد کی روحانیت کو تباہ کرنے والی ہے. کل جو بات آپ کے سامنے آئی تھی کہ صرف یہی ایک خرابی کہ عورت کی زبان پر ہر وقت شکوہ رہے, شکایت رہے, مختلف مصیبتوں کا بیان رہے, کبھی دنیاوی پریشانیاں, کبھی آخرت کی پریشانیاں, کبھی گھریلو حالات, صرف یہی ایک گناہ اتنا بڑا گناہ ہے اور یہی ایک خرابی اتنی بڑی خرابی کہ پورے گھر کے ماحول کو اور اولاد کو تباہ کر کے رکھ سکتی. اور اسی اعتبار سے کل اس آخری منزل تک ہم پہنچے تھے کہ ذمہ دار بہرحال وہ سارا معاشرہ کہ جس نے علم کی جانب سے اپنی توجہ کو ہٹا لیا, یقیناً صاحبان منبر اس کے زیادہ ذمہ دار ہیں. اور اسی سلسلے میں کچھ معروضات باقی رہ گئی ہیں جو آج آپ کی خدمت میں پیش کرنا, کہ گھر کا وہ ماحول کے جو اسلام چاہتا ہے, اولاد کی تربیت کے لیے گھر کا وہ ماحول کے جو اسلام چاہتا ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد پر. گھر کا وہ ماحول تصور خدا پہ قائم نہ کرے. یہ لا الہ الا اللہ کا کلمہ خالی بچے کو رٹا دینا کافی نہیں ہے, یقیناً ابتدائی مرحلے میں رٹانا پڑے گا, لیکن واقعاً لا الہ الا اللہ کا ماحول آپ کے گھرانے میں ہونا چاہیے. بار بار اس امر پہ زور دیا معصومین نے,
आपको मालूम है कि इमाम फरमाते हैं कि हम अपने मानने वालों को दो ही चीजों की नसीहत करते हैं, एक ये कि वो खुदा को पहचान ले और एक ये कि वो खुदा के हक को पहचान ले। खुदा को पहचानना अकायद है, खुदा के हक को पहचानना आमाल है, खुदा को पहचानना उसूल दीन है, खुदा के हक को पहचानना फुरू दीन है। पूरा दीन इन्हीं दो बातों का नाम है। इमाम के जो मदरसे मदीने में कायम थे, फकत और फकत उसके कोर्स में दो सब्जेक्ट थे, एक मारिफत खुदा और एक मारिफत आमाल। तो सबसे पहली चीज यह है कि ला इलाहा इल्लल्लाह का कलमा वाकान आपके घर में जारी और सारी हो, आपके यहाँ का माहौल ऐसा हो कि जहाँ हकीकी मानों में जिक्र खुदा हो रहा हो। रावी सवाल करता है एक मर्तबा मासूम से कि मौला मोमिन की पहचान क्या है, मोमिन की निशानी क्या है, मोमिन की शिनाख्त का जरिया क्या है, एक हुजूम आम में हम कैसे पहचाने कि कौन मोमिन है। तो मासूम ने इरशाद फरमाया कि मोमिन की पहचान के तीन तरीके हैं, और सबसे पहली बात जो इमाम ने बयान की वो ये कि जो चीज अपने लिए पसंद करता है वही चीज अपने मोमिन भाई के लिए पसंद करता होगा, और जो चीज अपने लिए नापसंद करता है वही चीज अपने मोमिन भाई के लिए नापसंद करता होगा। अब इसमें खाने पीने की चीजें मुराद नहीं है, इसमें लिबास मुराद नहीं है, इसमें मकान मुराद नहीं है। कोई ये पसंद नहीं करता कि उसकी गीबत की जाए, अपने मोमिन भाई के लिए भी इसको पसंद ना करो। कोई ये पसंद नहीं करता कि उस पर तोहमतें लगाई जाए, अपने मोमिन भाई पे भी इल्जाम न लगाओ। कोई ये पसंद नहीं करता कि माशरा उसके हक को गस्प करे या दबाए, अपने मोमिन भाई के हक को भी गस्प ना करो। हर एक की ये ख्वाहिश होती है कि लोग उसका एहतराम और करें, अपने मोमिन भाई की इज्जत और एहतराम का ख्याल रखो। और दूसरी बात इमाम ने यह बताई कि मोमिन की दूसरी पहचान यह है कि हमेशा जिक्र खुदा करता रहे। लेकिन यहां फौरन इमाम रुके, इसलिए कि जिक्र खुदा का एक गलत तस्वीर हमारे माशरे में आ गया है। ये इमाम मोमिन की वो पहचान बता रहे हैं जिसे तरबियत औलाद के लिए अपने घर में आपको लाना है कि हमेशा जिक्र खुदा करता रहे। अब ये हमेशा जिक्र खुदा करता रहे, इससे लोगों ने नतीजा ये निकाला कि हाथ में एक तस्बीह होना चाहिए जिसके हर दाने पे अल्लाहू अल्लाहू पढ़ा जाए। किताब, एक छोटी सी किताब जेब में होना चाहिए। घर से बाहर निकलते वक्त देखें कि कौन सी दुआ है, घर में दाखिल होते वक्त देखें कि कौन सी दुआ है, बस में चढ़ते वक्त देखें कि कौन सी दुआ है, बस से उतरते वक्त देखें कि कौन सी दुआ है, खाना शुरू करते वक्त देखें कि कौन सी दुआ है, हाथ धोते वक्त देखें कि कौन सी दुआ है। इन तमाम चीजों की अहमियत में कोई शक नहीं है, मैं इन चीजों की अहमियत को नहीं घटा रहा। लेकिन वो जो बार बार मासूम फरमा रहे कि मोमिन की पहचान यह है कि वो जिक्र खुदा करे, तो हमने समझा कि यही है जिक्र खुदा, और वो यही वो गलत फहमी है जिसे इमाम खुमैनी उस वक्त सहनों से निकाल रहे हैं जब इस इनकलाब की तैयारी की जा रही है। इमाम खुमैनी के वो खुतबात जो नजफ के अशरफ में इमाम खुमैनी ने उस वक्त दिए कि जब अच्छे अच्छे साहिबान ईमान के जहन में नहीं आ रहा था कि इस्लामी हुकूमत भी कोई चीज होती है, विलायत फकीह भी कोई चीज होती है, मुश्तहिद का भी कोई मकाम होता है। उस वक्त इमाम खुमैनी ने नजफ के अशरफ में, नजफ आम इंसानों का शहर नहीं है, नजफ में एक कॉमन मैन आपको नहीं मिलेगा, उलमा का शहर, मुश्तहदीन का वतन, तालिब इल्मों की बस्ती, उस मजमा आम के अंदर कि जहां दीनी तालिब इल्म है जिनकी फिक्र और जिनका इल्म एक आम इंसान से बुलंद होता है। लेकिन गलत फहमी वहां तक थी। इमाम खुमैनी ने जो खुतबात दिए हैं उनमें एक खुतबे में इसी चीज का तस्किरा कर रहे कि आप ये समझते हैं कि जो बेदीन ताकतें हैं, ये अमरीका, ये बरतानिया, ये रूस, ये कम्युनिस्ट, ये सोशलिस्ट, ये कैपिटलिस्ट ताकतें, ये सारी की सारी आपको दीन से दूर रखने के लिए मसलन नमाज से हटाएं या रोजे से हटाएं या तिलावत कुरान से हटाएं या दुआ से हटाएं, हरगिज नहीं, ये कभी भी ये नहीं चाहेंगे। बल्कि इनकी तो ख्वाहिश ये है कि आप 17 रकत के बजाय रोजाना 1700 रकत पढ़ा करें, आप साल में 30 दिन के बजाय 300 दिन रोजा रखें, आप दिन में 1 घंटा तिलावत कुरान के बजाय 16 घंटे तिलावत कुरान करें, आप नमाज के लिए 15 मिनट पहले जो बेदार हो जाते हैं तो सारी रात बेदार रहें। उनकी तो यही ख्वाहिश है, उनकी तो यही कोशिश है कि आप तस्बीह घुमाने में लगे रहिए, आप दुआएं पढ़ने में लगे रहिए, आप सुन्नती इबादतें करते रहिए, रात भर जागते रहिए, दिन भर सोते रहिए, और आपको पता भी ना चले कि दुनिया में क्या हो रहा है, आपको मालूम ही ना हो कि किस अंदाज से आपके अकायद
आपके अखलाक और आपकी औलाद को तबाह किया जा रहा है, वसाइल आपके होंगे, कब्जा अमेरिका का होगा, पेट्रोल आपका होगा लेकिन फायदा यूरोप उठा रहा होगा। तो वही तस्वुर दीन जो आम तौर पे जहनों में आ जाता है कि सबसे ज्यादा मुकद्दस इंसान वो है जो सबसे ज्यादा नमाज पढ़ रहा है। मैं बार बार एक जुमला कह रहा हूँ कि मेरी गुफ्तगू से कतअन कोई ये नतीजा ना निकाले कि माज़अल्लाह नमाज की अहमियत कम है, मैं या इमाम खुमैनी इसको कम कर रहे हैं, नमाज शब की अहमियत कम है, मैं या इमाम खुमैनी इसे कम कर रहे हैं। हाशा कल्ला, मसला ये नहीं है, मसला सिर्फ ये है कि जिस चीज को इस्लाम ने जितना रखा है उसको उसी मंजिल पर रखिए। वो नमाज कौन सी नमाज हुई कि जिस नमाज के पढ़ने के बाद किसी के हक में डाका डाला जाए? फवैलुल मुसल्ली, कुरान ने नमाजी की एक जगह बुराई भी इसीलिए की है कि अक्सर नमाजी या ख्याल करते हैं कि नमाज पढ़ने के बाद हमें हक हासिल हो गया, हम चोरी करें तो जायज, हम लोगों का पैसा मारें तो जायज, हज करने के बाद दुकानदार ये समझता है कि अगर दुकान के बोर्ड पे अलहाज खुला का नाम आ गया तो अब मिलावट करने की मुझे इजाजत, अब बददियानती करने की मुझे इजाजत। ये जो तसव्वुर है, गलत तसव्वुर जो ज़हनों में डाला गया, तो ये आज की बात भी नहीं है, ये बात इमाम के जमाने की है। बनू उमय्या के खुलफा का मफाद इसी में था, बनू अब्बास के हुक्मरानों का मफाद इसी में था कि लोग सारा सारा दिन मस्जिद में बैठे रहें, किसी के पास ये मालूम करने का टाइम ना हो कि हाकिम कर क्या रहा है, खुम्स और ज़कात का पैसा इस्तेमाल कहाँ पे हो रहा है, बैतुल माल से क्या अय्याशियां की जा रही हैं। तो इमाम मासूम की जबान पे जब दूसरा जुमला आया कि मोमिन की पहचान यह है कि हमेशा जिक्र खुदा करता रहे, तो फौरन ही इमाम ने कहा लेकिन ये याद रखो कि जिक्र खुदा का मतलब ये नहीं है कि अल्हम्दुलिल्लाह या सुभान अल्लाह या अल्लाहु अकबर, फकत यही जिक्र खुदा नहीं है, बल्कि ये जो मैं कह रहा हूं कि मोमिन की पहचान है कि वो जिक्र खुदा करे, इससे मुराद ये है कि दुनिया के हर काम में उसे खुदा याद रहे, उसके सामने हर अमल करते वक्त खुदा का तसव्वुर रहे, और खुसूसन उसका घर ये बता रहा हो कि किसी खुदा की याद करने वाले का घर है, किसी खुदा परस का घर है। तो ना के मासूम इसके कुछ तरीके भी बयान कर रहे जो आज लोगों की समझ में भी नहीं आ रहे, और इनमें से कुछ मुस्तहबात पर शायद आज लोग अमल भी ना करने पाए, लेकिन तो मुस्तहबात इमाम बता रहे हैं, इनका अपना सवाब होने के साथ साथ इनका एक मकसद भी है। अगर वो मकसद भी आप हासिल कर ले तब भी इस मुस्तहब का सवाब मिल सकता है। मासूम कह रहे कि वो आदमी मोमिन नहीं है जो रात को सो रहा है लेकिन उसके तकिए के नीचे उसका वसीयतनामा तैयार नहीं है। किस चीज का नाम है वसीयतनामा? वसीयतनामा किसे कहते हैं? वसीयतनामा इसी को कहते हैं कि अगर आज रात मुझे मौत आ जाए तो फिर मेरी नमाज का ये, मेरे रोजे का ये हुक्म, हुकूक उन्नास का ये मसला, जायदाद का ये मसला। मासूम फरमा रहे कि वो आदमी मोमिन नहीं है कि रात को सोए और उसके तकिए के नीचे वसीयतनामा न रखा हो। दूसरे अल्फाज में, जब भी रात को सो तो मौत का तस्वुर करके सो। इसीलिए कहा गया है कि नौम अल मौतुल असगर, नींद खुद मौत की छोटी बहन का नाम है। जब भी नींद लो ये याद करके लो कि हो सकता है उठने का मौका ही ना मिले। तो तकिए के नीचे वसीयतनामा मौजूद होना ये एक निशानी है, ये एक अलामत है, ये ट्रेनिंग है जो मोमिन को दी जा रही है कि मौत याद करो। और मौत याद करना बेकार है अगर मौत के साथ खुदा याद ना आए। मुस्तहबात में दूसरा मुस्तहब, अपने घर में कफन को तैयार करके रखो। तुम्हारे घर में कफन होना चाहिए। अय्याम अज़ा करीब आते हैं, सियाह लिबास तैयार होने लगते हैं। शादी के महीने करीब आते हैं, शादियों के जोड़े तैयार होने लगते हैं। इंसान को किसी सफर पे जाना है उसके एतबार से लिबास की तैयारी शुरू हो जाती है, लेकिन वो जो हकीकी लिबास है, वो जो असली लिबास है, वो जो वाहिद लिबास है जिसे ले के दुनिया से तुम्हें जाना है, वो भी तुम्हारे घर में होना चाहिए। और फकत कफन होना काफी नहीं है। देखिए आधी हदीस को पढ़ा गया कि मोमिन की पहचान यह है कि उसका कफन हर वक्त उसके घर में तैयार होता है, लेकिन यह आधी हदीस है। चुनांचे ऐसे साहिबान ईमान हैं
जो आज से 20 साल पहले करबला से कफन लाए हैं और अब तक उनके संदूक में रखा हुआ है। ऐसी मोमिनात हैं कि 30 साल पहले का कफन उनके पास मौजूद है, मगर हदीस इतनी नहीं है, हदीस पूरी यह है कि मोमिन की पहचान यह है कि उसका कफन उसके घर में तैयार हो और वो रोजाना उस पर निगाह डालता रहे, वो अक्सर उसको देखता रहे, संदूक में तमाम कपड़ों के नीचे कफन को दबा के इस तरह से ताला लगा देना कि खुद इंसान को भी याद न रहे और खराबियों पे खराबी खुम्स की सूरत में पैदा हो जाए, जिसकी तफसीलात आप सुनते रहते हैं, वो आधी हदीस पे अमल हुआ। असल हदीस ये है कि वक्तन फवक्तन कफन को देखते रहो, जो घर में हो भी और उस पर निगाहें भी डालते रहो। तीसरी हदीस, इस पर अमल करना बेऐन ही इस अंदाज में तो मुश्किल है, लेकिन हदीस के असल अल्फाज भी ये नहीं है। तीसरी पहचान क्या बताई कि मोमिन के लिए इंतहाई सआदत की बात है, इंतहाई बेहतर बात है कि वो अपनी जिंदगी में अपनी कब्र को तैयार कर ले और अक्सर जाके उस कब्र का जायजा लेता रहे, अक्सर जाके। अच्छा, बाद रिवायतों में मकान का लफ्ज भी आया है, तो आजकल तो मकान में कब्र बनाना बहुत मुश्किल है, खुसूसन अगर आप तीसरे या चौथे मंजिल पे रहते हैं। लेकिन मासूम के जो असल अल्फाज है, जो ज्यादा मशहूर हदीस है, उसमें खाली कब्र की तैयारी का तज़किरा है। आपको मालूम है हमारे बुजुर्गों में और खुसूसन उलमाए कराम में ये एक रवाज रहा है कि कब्र को जिंदगी में तैयार कर लिया जाता है हर हफ्ते दो हफ्ते के बाद, जैसे आज शब जुमा आई या जुमेरात का दिन आया, जुमे का दिन आया, या 15 शाबान या 14 शाबान की तारीख आई, तो जहां बाकी लोगों की कब्र की जियारत के लिए जाते हैं, फातिहा खाने के लिए जाते हैं, वहां एक मर्तबा अपनी कब्र का भी जायजा ले लेते हैं। चुनांचे आप में से जो लोग नजफ अशरफ की जियारत करके आए हैं हाल में, उन्हें पता है कि आयतुल्लाह कोई ने अपनी कब्र को तैयार करवाया हुआ है और अक्सर अपनी कब्र की जियारत के लिए जाते हैं, क्योंकि यह मुस्तहबात में से एक मुस्तहब है और बाज उलमा इस मुस्तहब पे मुकम्मल अमल करने के खातिर सिर्फ कब्र को देखते ही नहीं है, बल्कि अक्सर जाके घंटा दो घंटा उसमें उतर के आराम भी किया करते हैं। ये मुस्तहब इस्लाम ने बताया कि कब्र तैयार रहे, कफन तैयार रहे, वसीयतनामा तैयार रहे। अब मेरा आपसे एक सवाल है कि इन तमाम चीजों के बाकी जो फवायद हैं, असल तो इमाम ये बता रहे कि इस हवाले से जिक्र खुदा होता रहे। जब कफन इंसान देखेगा, जैसे जब कभी आप अपनी अलमारी खोलें और फर्ज कीजिए कि एक ऐसा जोड़ा आपको नजर आ गया, मसलन मैं वो मिसाल दूं जो मुझे अक्सर दरपेश आती है, एहराम हर साल हज के लिए एक एहराम पहन के जाते, अब जब अलमारी खोली एहराम निगाह में आया और पूरा सफर हज जहन में आ गया, उसकी उसके अंदर जो मुश्किलात थी, उसमें जो लुत्फ और मजा था, मसलन आपने फर्ज कीजिए कि मैं बतौर मिसाल कह रहा हूँ कि आपने एक डिग्री हासिल की और यूनिवर्सिटी से वो गाउन आपको मिला जिसे पहन के आप डिग्री लेके आए, अब जब कभी वो गाउन आपकी निगाह के सामने आएगा, पूरा अपना तालीम का माहौल, पूरा यूनिवर्सिटी का माहौल, पूरा वो डिग्री का माहौल खुद ब खुद जहन में आ जाएगा। तो ये वसीयतनामा जो घर में रखा जा रहा, ये कफन जो घर में रखा जा रहा, इसका एक मकसद तो ये है कि आपको खुदा याद रहे, और उसके साथ दूसरा मकसद क्या है, अब इसके लिए आपको अपने बच्चों को देखना पड़ेगा, बच्चे की फितरत में ये है या नहीं है कि उसके बाप या माँ जो भी काम करे हैं वो करते हैं, वो सवाल करता कि अम्मी ये क्या हो रहा, अब्बा ये क्या हो रहा, जो भी वालिदैन को करते देखा जरूर उसके जहन में सवाल आता। अब मसलन वो देख रहा कि रोजाना रात को सोने से पहले मेरा बाप एक मरतबा कुछ कागजात को टटोल रहा, कभी ना कभी सवाल कर बैठेगा ये चीज क्या। मसलन वो देख रहा कि हफ्ते 15 दिन महीने के बाद एक मरतबा सफेद कपड़े का एक टुकड़ा निकाला जाता और मेरा बाप या मेरी माँ उसका जायजा ले रहे हैं, यकीनन उसके जहन में सवाल आएगा कि यह है क्या चीज, इसका फायदा क्या है, ये कहाँ पे काम आने वाली चीज है। मसलन वो देख रहा कि महीने में एक मरतबा नौचंदी जुमेरात को मेरा बाप कब्रिस्तान में जाता और एक खाली कब्र का जायजा लेता, और अगर जरा दीनदार मोमिन है तो आंखों में आंसू आ जाते हैं, सवाल जरूर करेगा कि ये किसकी कब्र है और आप क्यों रो रहे हैं। तो ये तमाम की तमाम चीजें जिनका असल मकसद है आपको जाकिर खुदा बनाया जाए, यानी आपके जहन में खुदा हर वक्त ताजा रहे, आपके जहन में हर वक्त तसव्वुर खुदा रहे, लेकिन साथ साथ खुद ब खुद आपके बेटे के जहन में ये ख्याल रहे कि एक बड़ी ताकत है, बेटा अपने बाप को सबसे बड़ा समझता है, बेटा अपनी माँ को सबसे बड़ा समझता है, उसके जहन में ख्याल ये है कि जो काम कोई नहीं कर सकता वो मेरा बाप कर देगा, जो ख्वाहिश कोई नहीं पूरी कर सकता वो मेरा बाप पूरी कर देगा,
اسے نہیں پتا کہ اس کے باپ کی مجبوریاں ہیں, اس کا باپ پیسے کے اعتبار سے کیا ہے, لیکن خواہش ضرور کرے گا بیٹا یہ تصور کرتے ہوئے کہ میرا باپ میری اس خواہش کو پورا کرنے والا ہے. یہ جو تصور اس کے ذہن میں ہے, جب وہ دیکھے گا کہ کوئی میرے باپ سے بھی بڑا ہے, کوئی ایسا ہے کہ میرا باپ بھی اس کے سامنے جھک رہا ہے, کوئی ایسا ہے کہ اسے میرا باپ بھی یاد کر رہا ہے, خود بخود بیٹا توحید کی جانب جو اس کی فطرت میں شامل ہے اور زیادہ مائل ہوتا چلا جائے گا. یہ جو اسلام کے احکامات ہیں ان کے کئی پہلو ہوا کرتے ہیں, ان تمام چیزوں پر اگر آپ عمل کریں, جیسا میں نے کہا کہ اب ان تمام چیزوں کو اس طرح الٹا دیا گیا کہ کفن گھر میں خرید کے رکھا جائے, لیکن اتنا نیچے دبا کے رکھو کہ جس کا کفن اگر اس کا انتقال ہو جائے تو ڈھونڈنے سے وہ کفن ہی نہ ملے کہ جس مقصد کے لیے اس کو لا کے رکھا گیا ہے. مجھے آپ کا ماحول نہیں پتا, لیکن میرا ماحول یہ ہے کہ خبردار بچے کو قبرستان ہی لے کے نہ جاؤ, قبر کے قریب ہی اسے نہ جانے دو, میت کا تصور اس کے ذہن میں نہ آنے دو, نحوست پیدا نہ ہو جائے. وصیت نامے کا تصور تو یہ ہے کہ جہاں بیٹے نے باپ کو نصیحت کی وصیت نامے کی اور ایک مرتبہ کہا تم مجھے بد دعا دے رہے ہو, وصیت نامے کا مطلب ہوتا ہے بد دعا دینا, موت کی دعا دینا, ان تمام چیزوں کو پلٹ دیا گیا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچے کو لا الہ الا اللہ رٹاتے ہیں لیکن سمجھا نہیں پاتے ہیں. اب ان تمام چیزوں کے ساتھ ایک چوتھی چیز کو اور ملا لیجئے, باتیں تو بہت ساری ہیں, وصیت, کفن, قبر اس کے علاوہ بھی, لیکن وقت اور موضوع کو دیکھتے ہوئے میں اپنی بات کو سمیٹتا ہوں. اس کے علاوہ ایک بات اور ہے, ایک بات اور ہے جس کا تذکرہ روایت میں ہی آیا کہ مومن کی تیسری پہچان. دو چیزیں تو آپ نے سن لی, اب ان میں سے ہر چیز پر ایک مجلس ہو سکتی, لیکن میں تربیت اولاد سے متعلقہ پہلو کو واضح کر رہا ہوں. مومن کی تیسری پہچان یہ کہ دن میں کم سے کم ایک مرتبہ, ایک مرتبہ, کم سے کم ایک مرتبہ وہ عذاب خدا کو یاد کر کے روتا ہو. یہ جملہ ہے امام کا, اور یہیں پہ ایک اور حدیث ہمارے سامنے آئی کہ جب پوچھا گیا پیغمبر اسلام سے کہ اللہ کے رسول اس ساری کائنات میں پروردگار نے اس کو بنایا, خالق پروردگار, خود خدا کو اس کائنات میں کوئی چیز پسند ہے جس کائنات کو خدا نے بنایا؟ اب یہاں پہ معصومین کا تذکرہ نہیں ہو رہا, دنیا کی چیزوں کا تذکرہ ہو رہا. خصوصاً یہ حدیث اس لیے بھی پوچھی جا رہی, یہ سوال اس لیے بھی پوچھا جا رہا, یہ بار بار رسول کی زبان پہ آ رہا کہ خبردار کبھی محبت دنیا تم میں نہ پیدا ہونے پائے. حب الدنیا راس و کل خطیہ, اتنا بدتر قرار دیا گیا دنیا کو کہ جہاں پیغمبر کو موقع ملتا دنیا کی مذمت کرتے ہیں. چلے گئے کسی بستی میں, دیکھا کہ ایک ایسی بستی ہے کہ جہاں صفائی کا انتظام بہتر نہیں, کوڑا کرکٹ گلی سڑی چیزیں پڑی, اور ایک کتا پتہ نہیں کب مرا, اسی طرح لوگوں نے اس کو کوڑے کے ڈھیر پہ ڈال دیا, جسم پھٹ چکا, غلاظتیں باہر آ چکی ہیں. کتا اگر زندہ ہو تب بھی ایک مومن کے لیے اس سے زیادہ نجس چیز کون سی ہو سکتی, اور مر چکا, جسم پھٹ چکا, غلاظتیں باہر آ چکی ہیں, سڑا ہوا کتا. جتنے بھی مسلمان جو پیغمبر کے تعلیم دیے ہوئے ایک مرتبہ انتہائی کراہیت کے ساتھ منہ پھیر کے آگے بڑھ رہے ہیں, پروردگار عالم کی مومن سے جو توقع ہے اسے سمجھانے کا بہترین موقع پیغمبر کو ملا. کہا کہ دیکھو جتنی نفرت اور کراہیت تمہیں اس کتے سے ہو رہی ہے, اس کتے سے جتنا تم نفرت کر رہے ہو, ایک مومن حقیقی دنیا سے اس سے بھی زیادہ نفرت کیا کرتا ہے. ایک نجس گلا سڑا جس کا پیٹ پھٹا ہوا ہے, سڑے ہوئے کتے, اس سے بھی زیادہ دنیا سے نفرت کرتا ہے. اور بار بار یہ بات کہی گئی تو آخر ایک سوال ہو گیا, اللہ کے رسول کیا خدا کو اس دنیا میں کوئی چیز پسند ہے یا پسند نہیں ہے؟ کوئی ایسی چیز بھی ہے کہ جس سے خدا محبت کرتا ہو؟ تو کہا کہ ہاں, اس دنیا میں چھ چیزیں ایسی ہیں جو خدا کو پسند ہیں, دو گھونٹ, دو قدم اور دو قطرے. دو گھونٹ, پہلا صبر کا گھونٹ, مصیبتوں میں پریشانیوں میں مبتلا ہو جاؤ. وہ جو دو دن پہلے ہمارا موضوع رہا, ناشکرا پنا, نہیں بڑی سے بڑی مصیبت آ جائے صبر کر کے, صبر کا گھونٹ لے کے بیٹھ جاؤ, اس سے زیادہ پسندیدہ خدا کو اور کوئی چیز نہیں ہے. بچوں سے پوچھا جائے تو کہیں گے ہمیں دنیا میں سب سے زیادہ کوکو کولا مثلاً پسند ہے. بزرگوں سے پوچھا جائے کہیں گے کہ ایک مثلاً دودھ پتی کی چائے مل جائے, اس سے زیادہ بہتر ہم کو اور کوئی چیز پینے کی نہیں لگتی ہے. لیکن پیغمبر اسلام کہہ رہے کہ پینے کی چیزوں میں پروردگار کو دو چیزیں سب سے زیادہ پسند ہیں, ایک صبر کا گھونٹ جو مصیبتوں کے وقت دیا جاتا ہے, اور ایک غصے کا گھونٹ
जो उस वक्त लिया जाता है जब तुम्हारी मिजाज और फितरत के खिलाफ कोई बात हो जाए। और दो कदम, पहला कदम वो कि वक्त नमाज जो कदम मुसल्ले और मस्जिद की जानिब जा रहे होते हैं, इन पैरों से ज्यादा खुदा को और कोई चीज पसंद नहीं है। और दूसरा कदम वो जो रिश्तेदारों से मुलाकात के लिए उठ रहा हो, आज फुला रिश्तेदार से मिलने जाना है, इसलिए कि इस्लाम में ये भी वाजिब है। और दो कतरे, पहला कतरा उसके जिस्म से निकलने वाले खून का कतरा जो राह खुदा में जिहाद के लिए गया, तलवार लगी खून जारी हुआ, तीर बेवस्त हुआ खून जारी हुआ, नैजा चुभा खून जारी हुआ, बर्छी जिस्म में दाखिल हुई खून जारी हुआ, गोली लगी खून जारी हुआ, अगर राह खुदा में यह खून निकल रहा है तो इस खून के पहले कतरे से ज्यादा खुदा को इस कायनात में कोई चीज पसंद नहीं। लेकिन इस खून के कतरे के बराबर किसको कहा जब खौफ खुदा से किसी की आंख में आंसू का कतरा आ जाए, चाहे वो बड़े मगर यानी मक्खी के पर के बराबर ही आंसू क्यों ना हो, लेकिन खौफ खुदा से आया है, खुदा के अजाब को याद करके आया है, खुदा की अजमत और बुजुर्गी को याद करके आया है। इस आंसू के कतरे को शहीद के खून के कतरे के बराबर पैगंबर इस्लाम ने कर दिया, तो ये तीसरी पहचान मोमिन की है कि दिन में कम से कम एक मर्तबा खुदा को याद करके उसकी आंख में आंसू आएंगे। और बच्चे की फितरत है, माँ को रोता देखेगा अम्मा क्यों रो रही है, बाप को रोता देखेगा बाप क्यों रो रहे हैं, बस ये खुद ब खुद जो दर्द मिल रहा है बच्चे को, जो खुद ब खुद उसे जिक्र खुदा की जानिब ले जाया जा रहा है। मगर यहाँ पे फिर बात घूम के उसी मौजू पे आती है जो कल नामुकम्मल रह गया था, कि ये सारी चीजें इनकी अहमियत इनकी पाबंदी अपनी जगह, लेकिन इन तमाम चीजों के साथ अगर आपके पास सही मालूमात ना हो तो शैतान इन्हीं तमाम चीजों को उल्टा इस्तेमाल करा देता है। जैसा कि मैंने कहा कि कफन जो जिक्र खुदा का जरिया है वही नाफरमानी खुदा का जरिया बन जाता है, वही कब्र जो खुदा को याद करने का जरिया है वो खुदा से दूर करने का जरिया बन जाती है। अगर जरा भी इंसान के पास मजबूती ना हो, आपको मालूम है कि एक मिसाल दी थी पैगंबर इस्लाम ने कि इल्म मोमिन इस दुनिया में इस तरह जैसे कश्ती दरिया में बैठी कि लहरें समंदर की लहरें कश्ती को ठहरने नहीं देंगी, उनकी तो ख्वाहिश है कि उसे उछालो, इसे फेंको, इसे गिराओ, इसे डुबो, इसे आगे बढ़ाओ। तो मोमिन इस दुनिया में ऐसे है जैसे समंदर में कश्ती, और इल्म ऐसा है जैसे कश्ती का लंगर, कि अगर कश्ती का लंगर सही हो तो ना तूफान कोई नुकसान पहुंचा सकता है, ना भंवर कोई नुकसान पहुंचा सकता है, ना समंदर की तूफानी लहरें कोई नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो मोमिन समंदर में जा रहा है, अगर इल्म का लंगर उसके पास नहीं है तो वो कभी भी गर्क हो जाएगा, वो कभी भी रास्ते से भटक सकेगा। और यही मसला तरबियत औलाद में आ जाता है, यही मसला जिक्र खुदा को याद करने में आता है। मैं इसकी मिसाल दे दूं, दो छोटी छोटी मिसालें, और एक तीसरी मिसाल भी देने को मेरा दिल तो बहुत चाह रहा था, मगर ये ख्याल करते हुए कि बाज मजमों में मैंने इतनी मर्तबा इस मिसाल को दोहराया कि शायद अब लोग उकता जाए कि इनके पास इसके अलावा और कोई मिसाल रही नहीं, इसलिए मैं उस तीसरी मिसाल को शायद इशारतन आखिर में बता दूं। लेकिन बुनियादी तौर पर दो मिसालें, जिक्र खुदा यानी खुदा तुम्हें हमेशा याद रहे। अब इसके लिए एक मिसाल, एक ऐसा मौका हमारे यहां आता कि जब ऐसा लगता कि हमारे घरों से खुदा को बाहर निकाला जा रहा, बिल्कुल ऐसा महसूस होता कि जैसा इमाम ने बशर हाफी के घर को देख के कहा था, याद है आपको वो इमाम का वाकया कि बगदाद का शहर है, शाम का वक्त है, मगरिब की अजान हो रही है, मस्जिद से अल्लाह अकबर की आवाज बुलंद हो रही, लेकिन ये पैसे वाला रईस और मालदार जिसे बैठे बिठाए बाप के मरने से इतनी जायदाद मिल गई कि दोनों हाथों से लुटा रहा है और खत्म नहीं हो रही। एक मर्तबा इमाम मस्जिद की जानिब जा रहे, सातवें इमाम का वाकया मस्जिद की जानिब जा रहे, घर के करीब से गुजरे, कनीज किसी काम से निकली, घर का दरवाजा खोला, गाने की आवाजें आ रही, कहकहों की आवाज आ रही, कनीजों के नाचने की आवाज आ रही। एक मर्तबा इमाम रुके, सवाल किया कि यह मकान किसका है, कनीज ने कहा तुम्हें नहीं पता ये मेरे आका बशर का मकान। इमाम ने यह सवाल इसके बाद क्या किया, तुम्हारा आका आजाद है या गुलाम है? गनीज को गुस्सा आ गया, अरे मेरा आका वो हजारों का आका है, वो किसी का गुलाम क्यों होने लगा, वो तो आजाद है। इमाम ने कहा
तरीके भी बिल्कुल आजाद लोगों के लग रहे हैं। ऐसा लगता कि अजाब खुदा से भी आजाद हो गया, जहन्नम से भी आजाद हो गया, हिसाब किताब से भी आजाद हो गया, कब्र से भी आजाद हो गया। तो कुछ ऐसे मौके हमारे घरों में भी आते हैं कि जिस तरह इमाम बशर हाफी के मकान को देख के कह रहे कि ये एक आजाद आदमी का मकान लग रहा, ऐसा आजाद जिसने अल्लाह से भी अपने आप को आजाद कर दिया। एक मौका हमारे यहाँ भी ऐसा आता और वो है शादी ब्याह का मौका। अच्छा, मौत में भी बाज़ घरों में ऐसा लगता है कि कोई खुदा नहीं, लेकिन बहरहाल मौत एक ऐसा मरहला कि इंसान का दिमाग माऊफ होता, मरने वाले के रिश्तेदार, उसकी बीवी, उसकी माँ, उसकी बेटियां इतनी गमगीन होती कि शरीयत भी कुछ छूट दे सकती है अगर दिमाग कंट्रोल में ना हो। लेकिन शादी ब्याह में तो ऐसा कोई मौका नहीं है कि इस्लाम की जानिब से कोई सहूलत मिले। मगर आपने देखा होगा कि शादी ब्याह के मौके पर साफ ये लगता है कि परवरदिगार आलम से दरख्वास्त की गई है कि ऐ परवरदिगार, 3 दिन के लिए आप हमको छुट्टी दे दीजिए, हमारे घर से आप तशरीफ ले जाइए, यहाँ पे हम ही होंगे। 3 दिन के लिए इस घर के मालिक हम हैं, इस घर में हमारा हुक्म चलेगा, आपका हुक्म नहीं चलेगा। इस घर में हमारे औरतों का हुक्म चलेगा, आपका हुक्म नहीं चलेगा। इस घर में हमारे रस्म और रवाज चलेंगे, शरीयत नहीं चलेगी। ये दीनदार घरानों की मैं बात कर रहा हूं जहां सारा साल खुदा होता लेकिन इस मौके पे निकाला जाता है माजल्ला, और बेदीन घरानों में तो होता ही नहीं है खुदा। तो अब आप देखें कि कौन सा ऐसा गुनाह कि जिसके ऊपर मासूम ने लानत न भेजी और शादी के मौके पे हमारे घरों में नजर ना आए। बेपर्दगी, औरत और मर्द का इख्तलाफ, गिना, पैसे का इसराफ, मर्द का नामहरम औरतों में जाना, गर्ज ये कि वो सारे गुना कि जिन पर लानत का लफ्ज आया, गुना तो बहुत सारे लेकिन ऐसे गुना बहुत कम कि इमाम गुना करने वाले पे लानत भेजे। बेपर्दा औरत पर लानत, औरत और मर्द के साथ इज्तिमा पे लानत, इसराफ करने वाले पे लानत, गाना सुनने और सुनाने वाले पे लानत, सारे लानत वाले गुनाह जमा हो रहे हैं। तो अब मैं ये शादी ब्याह के मसले को इस वक्त नहीं छेड़ना चाहता क्योंकि हर साल एक आध मजलिस में उसका तस्किरा हो जाता, इसलिए फिलहाल जरूरत नहीं। लेकिन अब आइए इस हवाले से एक बात जो मेरा असल मौजू कि जिक्र खुदा यानी खुदा को याद करने के लिए भी खाली खुदा का नाम लेना काफी नहीं, खाली कफन रखना भी काफी नहीं, बल्कि साथ साथ वो लंगर भी होना चाहिए कि दुनिया की लहरें मोमिन को बहका के न ले जाए। अब वो किस तरह से कि जब शादी ब्याह में इतनी खुराफात होती तो बाज ऐसे लोग हैं जो घबरा कर परेशान हो गए। ये वाकया जो अब मैं पढ़ रहा हूँ मैंने महदूद मजमे में इससे पहले पढ़ा, लेकिन बाज लोगों की ख्वाहिश कि कुछ ऐसी दिलचस्प बातें होती कि जो आप किसी दर्स में पढ़ देते हैं और 10 आदमी 15 आदमी सुन लेते हैं तो बहरहाल उससे आपकी हाथ दोहरा दें ताकि ज्यादा लोग फायदा हासिल करें। तो ये दो बातें भी ऐसी ही मैं बयान कर रहा हूं कि आप इन तमाम खुराफात से अपना पीछा छुड़ाने के लिए, क्योंकि मौका ऐसा है कि हर आदमी मजबूर हो जाता या अपने आप को मजबूर समझ लेता, क्या किया जाए औरतें नहीं मानती, क्या किया जाए घर वाले नहीं मानते, क्या किया जाए खानदान वालों का दबाव, क्या किया जाए सामने की जो पार्टी है उसका इसरार, बहुत सारी मजबूरियां आ जाती। तो अब बाद लोग इस खुराफात से बचने के लिए इसका एक अच्छा और आसान हल निकालते कि शादी रसीदो मस्जिद के अंदर मसलन निकाह मस्जिद में हो जाए ताकि बहुत सारे गुनाह खुद ब खुद खत्म हो जाए। ठीक है, सब तो खत्म नहीं होंगे क्योंकि मस्जिद से निकल के फिर घर पे तो आना ही आना, और मस्जिद में जाने से पहले भी घर ही से निकलेंगे, लेकिन कम से कम जो निकाह की तकरीब है ऐसा ना हो कि उसमें बेबरकती हो जाए। जब सीगा निकाह पढ़ा जा रहा है जो सबसे ज्यादा बरकत वाला मौका है, मस्जिद में चले जाए। अब मस्जिद में जाएंगे तो कम से कम ये मंजर तो नहीं होगा कि इधर आलिम सीगा निकाह पढ़ रहा और उधर लड़कियों के गानों का सिलसिला जारी है, कम से कम ये तो नहीं होगा कि इधर अल्लाह का नाम लेके लड़का और लड़की को एक रिश्ते में बांधा जा रहा है और उधर नामहरम मर्द और औरतों की गुफ्तगू जारी है। मस्जिद के अंदर अगर चले गए तो पर्दे के मसले से महफूज, औरत और मर्द के इज्तिमा के मसले से महफूज, गाने के मसले से महफूज, और ये कि इसराफ और फजूल खर्ची के गुनाह से महफूज। पूरी शादी में नहीं लेकिन कम से कम निकाह की तकरीब में अच्छी चीज है, खुदा को याद किया, इस एक हल इसने निकाला। लेकिन देखिए शैतान को मौका मिल गया, और वो मौका किस तरह मिला इसकी एक मिसाल मैं दिया करता हूँ, इसलिए कि मेरे ऊपर गुजरा हुआ वाकया यानी मैं इसका गवाह हूँ, वाकया तो मेरे सामने नहीं हुआ। मेरे एक बुजुर्ग थे, मेरे हमनाम और मेरे ही महल्ले में रहते थे, हर एतबार से बुजुर्ग थे। जब मेरा तालिब इल्मी का इब्तदाई जमाना था और मैंने ये इल्म दीन हासिल करना शुरू किया था, उस वक्त की बात है कि हम लोग एक ही महल्ले में रहते हैं, एक गली बीच का फासला, मौलाना सादिक हुसैन साहब मरहूम
क्योंकि इंतहाई मुकद्दस और इंतहाई बुजुर्ग थे और निकाह के मौके से बेहतर यही समझा गया है इस्लाम कि मुत्तकी परहेजगार और बुजुर्ग शख्स को से निकाह पढ़वाया जाए ताकि निकाह में बरकत होने पाए। ये भी नहीं कि जो आदमी आपको हाथ लगा पकड़ के ले गए, निकाह इज्जतों का मसला, नस्लों का मसला। हमारे यहाँ बदकिस्मती ये कि जो बेदीन महल्ले वहां निकाह में बड़ी एहतियात की जाती है, कम से कम कोई आलिम या पेश इमाम होना चाहिए। लेकिन जहां बदकिस्मती से कुछ दीन नजर आ रहा, बाज औकात ऐसा लगता है कि राह चलते किसी आदमी को पकड़ के बिठा देते कि आओ भाई तुम ही निकाह पढ़ दो। ऐसे ऐसे मैंने मुशाहिदात दीनदार इलाकों के अंदर देखे हैं कि यकीन नहीं आता कि ये किसी लड़का और लड़की का निकाह पढ़वा रहे हैं या गुड़िया और गुड्डे की शादी हो रही है। नस्लें तबाह हो जाती। और कभी मौका मिला तो ज्यादा तफसील के साथ मैं बताऊंगा इस एतबार से कि दीनदार इलाकों में ये खराबी बढ़ती जा रही है। बेदीन इलाकों में फिर भी लोग ख्याल करते हैं यहाँ एक आलिम होना चाहिए, कम से कम अबा अमामा या कम अज कम पेश इमाम या कम से कम उसकी एक इल्मी हैसियत हो माशरे के अंदर। लेकिन जो दूसरे लोग हैं जिनसे ज्यादा तवक्को थी एहतियात करने की, वो इस मसले में इतने बेहतियात बन गए कि अगर मैं ज्यादा वजाहत करूं तो कहीं गीबत की मंजिल ना आ जाए। तो बहरहाल मौलाना को उनकी बुजुर्गी की और तकवे की वजह से ज्यादा निकाह के लिए बुलाया जाता। और बाद ऐसे लोग भी आते हैं कि मौलाना से कहते हैं कि भाई हम कहां ज्यादा दौड़ धूप करेंगे, दोनों तरफ से आप ही इंतजाम कर लीजिए। तो अब मौलाना चूंकि मैं पड़ोस में रहता हूँ, कभी कभार सहमत देते हैं और वो मेरे लिए बाइस शरफ होता। वो फरमाते हैं कि मैं सहमत दे रहा हूँ लेकिन बाइस शरफ कि भाई आज शाम को एक निकाह और किसी का इंतजाम नहीं हो सका, तुम्हें चलना। अच्छा, निकाह पढ़ने का तरीका जो बहुत ही आसान तोहफतुल अवाम और तौसी में लिखा हुआ, इतना मुश्किल नहीं है कि इब्तदाई तालिब इल्म के लिए परेशानी हो, मैं चला जाता हूँ। लेकिन एक मरतबा उनके साथ गया, दो मरतबा गया, तीन मरतबा गया, एक अजीब बात का मैंने मुशाहिदा किया और मैं घबरा गया कि कहीं ऐसा तो नहीं कि अभी चूंकि मेरी तालिब इल्मी है तो मैं कोई गलती कर रहा हूं और कोई अहम मसला मुझे मालूम ना। वो मैंने ये बात देखी कि तरीका किताबों में ये लिखा कि भाई एक आलिम लड़की की तरफ से होगा, वो जाके लड़की से पूछेगा कि मैं फुला से निकाह पढ़ता हूँ, इजाजत। एक आलिम लड़के की तरफ से होगा, इतना पूछना है कि तुम्हारा निकाह फुला के साथ इतने महर पर पढ़ूं, इजाजत, बस इतनी सी बात। और फिर दोनों बैठ के निकाह पढ़ते। लेकिन जब भी निकाह होने वाला होता मौलाना दूल्हा से कुछ बातें जरूर करते हैं चुपके चुपके। अजब पहली मरतबा में समझा कि ये इनका कोई रिश्तेदार है। काफी अरसे के बाद यहाँ मुलाकात हुई तो उसके बाप माँ खानदान वालों तालीम मुलाजमत के बारे में पूछ रहे होंगे। लेकिन एक जगह दो जगह तीन जगह ये तो हर जगह का दस्तूर। और अजीब बात यह कि जब इस किस्म का मौका आता तो आमतौर पर जो बुजुर्ग हजरात हैं वो लड़की की तरफ से निकाह पढ़ते हैं और हम जैसे इब्तदाई तालिब हैं लड़कों की तरफ, लड़के की तरफ। तो लड़के की नुमाइंदगी तो मैं कर रहा हूँ लेकिन बातचीत उससे मौलाना भी कर रहे हैं। तो आखिर एक मरतबा जब निकाह पढ़ के हम लोग वापस आ रहे हैं तो मैंने रास्ते में पूछ लिया मौलाना कि कहीं ऐसा तो नहीं कि निकाह पढ़ने में कोई और चीज भी होती जो मुझे नहीं पता, इसलिए आपको लड़के से बात करना पड़ती। कहा कि नहीं, ये मैं लड़के से जो बात करता हूँ इसकी भी एक मसलहत और इसकी भी एक जरूरत। फिर मौलाना ने अपना एक वाकया बताया कि चंद महीने पहले की बात कि एक मर्द मोमिन ने मस्जिद में निकाह किया। अलबत्ता दीनदार घराना था, समझदार घराना था, सुलझा हुआ घराना था, इसलिए मस्जिद में निकाह किया गया। खैर, मैं आ गया, लड़का आ गया और फिर जो लोग बराती निकाह में शरीक होने वाले थे वो आ गए, सब बैठे हुए। अच्छा, आपको मालूम है इस मजमे में भी नौजवानों की अक्सरियत कि इस मौके पे दूल्हा के दोस्तों और दूल्हा में छेड़छाड़ तो चलती रहती है, मुख्तलिफ बातें होती रहती हैं। मौलाना कह रहे हैं कि मैं बिल्कुल करीब में बैठा, वहीं बैठना मजबूरी है, बिठाया भी वहीं जाता है आलिम, और कोई बात भी नहीं है अगर इस किस्म की छेड़छाड़ शरीयत के दायरे में रहे। लेकिन बातचीत से मुझे यह अंदाजा हुआ कि शायद इस लड़के को गुस्ल का तरीका नहीं आता। चुनाचे एक मरतबा में एहतियातन उसके करीब गया और 25-26 साल का तो लड़का होगा ही। मैंने एक मरतबा उससे पूछा कि शादी करने जा रहे हो, आज शादी है, सुहाग रात है, ये तो बताओ कि गुस्ल कैसे किया जाता, कैसे किया जाता है, कुछ छोड़े। लड़का हैरान होकर कह रहा है मौलाना गुस्ल कैसे किसे है, क्या चीज है, मुझे तो नहीं पता। 15 साल में तुम बालिग हो गए हो, ज्यादा से ज्यादा 15 साल गुंजाइश, और आज 25 साल तुम्हारी उम्र, 10 साल तुम्हें गुजर गए और तुम्हें मालूम ही नहीं कि गुस्ल कहते किसे। भाई अगर कोई ये कहे कि गुस्ल का तरीका नहीं आता तो फिर भी इंसान बर्दाश्त कर दे, लेकिन ये कहे कि मुझे पता ही नहीं कि गुस्ल क्या है तो सर पीटने का मौका। चुनाचे मौलाना गुस्सा गया, बुजुर्ग थे, हक भी था गुस्सा करने का। कहा कि कहाँ है भाई लड़के के वालिद,
पता चला कि वो साहब जो नया जोड़ा पहने मसलन दरवाजे पे खड़े लोगों का इस्तकबाल कर रहे हैं, उनको बुलाया गया कि मौलाना आपको बुला रहे हैं। मौलाना ने कहा देखिए ये आपके साहबजादे जवान हुए, इनको 10 साल हो गए, गुसल वाजिब हुए 10 साल हो गए, और जब मैं गुसल की बात करता हूँ तो कहते हैं कि मुझे पता ही नहीं कि गुसल क्या। तो वाले साहब फरमाते हैं मौलाना ये तो मुझे भी नहीं पता कि गुसल किसे कहते। अरे 4-5 तुम्हारी औलादें हो गई, शादी शुदा जिंदगी खत्म हो गई, अब तो बिल्कुल रिटायर्ड लाइफ पर पहुंच चुके हो और इस मंजिल पे आके कह रहे हो कि मुझे भी पता नहीं कि गुसल क्या होता। और देखिए अगर ये शादी किसी क्लब में हो रही होती, अगर ये शादी किसी मैरिज हॉल में हो रही होती, अगर ये शादी किसी सड़क के ऊपर टेंट लगा के हो रही होती तो फिर भी जरा एक गुंजाइश थी कि मौलाना अभी खामोश रहते। लेकिन आप मसाइल को जानने वाले हैं, एक लड़का 15 साल में बालिग हुआ, 25 साल तक कम से कम कई गुसल उस पर वाजिब हो चुके हैं, और अगर उसने गुसल नहीं की तो मस्जिद में उसके लिए ठहरना तो 1 मिनट के लिए भी हराम। और उनके वालिद साहब जो माशाल्लाह साहिब औलाद भी हो चुके हैं, तो इसका मतलब ये कि कितने गुसल उनके वाजिब हो गए। अगर उनको गुसल ही नहीं पता तो मस्जिद में उनके लिए खड़ा रहना हराम और गुनाह है। अब मौलाना कहते हैं कि मेरे लिए तो वाजिबात का मसला हो गया, ये अल्लाह का घर है, ये मस्जिद है, कई मसाला पेश आ गया। मैंने एक मरतबा दूल्हा से भी कहा और दूल्हा के बाप से भी कहा कि आपके लिए इस मस्जिद में ठहरना हराम है, आप कितनी ही नेक नियत करके, कितना ही अच्छा ख्याल करके, शरीयत के कितने ही मसाइल की पाबंदी की खातिर मस्जिद में आए हो, लेकिन आपके लिए मस्जिद में ठहरना जायज नहीं है, आप मस्जिद से बाहर निकले। कोई और घराना होता तो एक फसाद हो जाता, एक हंगामा हो जाता, न दूल्हा मस्जिद से जाता, ना दूल्हा का बाप मौलाना इस मस्जिद से निकाल फेंका जाता। लेकिन सुलझा हुआ घराना था, दीनदार घराना था, इन चीजों का ख्याल करने वाला था। अलबत्ता इस बातचीत से ये लग रहा कि उन्हीं लोगों में से थे कि जो एक तवील अरसे बेदीनी में रहने के बाद नए नए दीन के रास्ते पे आते हैं। बात को समझ लिया और बड़ा मुश्किल हो गया, लेकिन बहरहाल फौरन शादी की तकरीब को मस्जिद के बाहर मुंतकिल किया गया। मगर कितने ऐसे लोग होते हैं। अब मेरा सवाल यह है कि खुदा का खौफ दिल में रखते हुए गाने के गुनाह से बचने के लिए, बेपर्दगी के गुनाह से बचने के लिए, इसराफ के गुनाह से बचने के लिए, औरत और मर्द के इज्तिमा के गुनाह से बचने के लिए यह बेचारा घराना अपनी शादी को रूखी फीकी शादी बना के आया। मस्जिद के निकाह की बात जब मैंने 2-4 मकाम पर कही तो लोगों ने कहा कि मौलाना मस्जिद का निकाह निकाह तो नहीं लगता, ये फातिहा खानी या कुरान खानी या स्वयं की महफिल लगा कर दी। इतना रूखा पीता निकाह करने को तैयार हो गए, लेकिन एक मसाला मालूम ना होने की वजह से जितने हराम से बच रहे हैं वैसा ही हराम उनके नाम आमाल में शामिल हो रहा है। तो ये वो बुनियादी खराबी है कि इंसान खुदा को याद करने जाता है, लेकिन अगर कहीं उसकी मालूमात में कमी है तो शैतान के लिए बेहतरीन मौका होता है कि बस यहीं से गुमराह करो, यहीं से बहका दो। और जब ऐसे माहौल में बच्चा परवरिश पाएगा कि जिसके वालिदैन खुदा को याद करते हैं, दीनदार हैं, मगर मसाइल न जानने की वजह से बेदीन है, तो ये बच्चा मुनाफिक बन के रह जाएगा। ये भी हदीस का जुमला है, इसलिए कि मुनाफिक किसे कहते हैं, जिसके दो पहलू, दिल में कुछ है, जबान में कुछ है, जाहिर कुछ है, बातिन कुछ है। अब ये बच्चा आधे घर को दीनदार देखेगा, आधे माहौल को बेदीनी का माहौल देखेगा, ये बच्चा न मोमिन रहेगा न काफिर रहेगा, ये मुनाफिक की मंजिल पे पहुंच जाएगा। इस एतबार से ये इंतहाई अहम मसला है कि इंसान तरबियत औलाद अपने घर के माहौल को ठीक करने या आम हालत में गुनाह से बचने भी जाए तो ये जरूर ख्याल कर ले कि ऐसा ना हो कि एक गुनाह को रोकने के लिए मैं 50 और गुनाह अंजाम दे रहा हूं। इन्हीं चीजों की एहतियात औलाद के लिए जरूरी है, जरूरी है। तभी तो जुमला आपने बहुत ज्यादा सुना और बहुत कसरत से इस्तेमाल होता, लेकिन इतना अहम और कीमती जुमला आप और सुनते रहिए, इसे और गौर करते रहिए। तभी तो एक मासूम बात को भी ये फिक्र हो रही कि मेरी औलाद भी अगर है तो ऐसा माहौल उसे मिले कि जहां गुमराही का कोई इम्कान ना रहे। मासूम बाप, हम तो गुनाहगार बाप बनेंगे, हम तो गैर मासूम बाप बनेंगे, रहमत खुदा पे हमारा सहारा है तो सहारा, लेकिन मासूम बाप भी परेशान है। इसलिए कि अली के तो दिन रात घर से बाहर गुजरते हैं, अली की औलाद माओ की गोद में ही परवरिश पाएगी। फिक्र है अली को कि मेरे घर का माहौल ऐसा हो कि जैसा बेटा मैं चाहता हूं वैसा पैदा हो। इस जुमले पे मैंने अक्सर कहा, कई साल से तो मैं दोहरा रहा हूं और एक एक रात में 2-2 दफा आपको सुनने को मिलता है, यहां भी और शहदाए करबला में भी, लेकिन फिर भी
ऐसा जुमला है कि जितनी मर्तबा गौर करें नए नए बाप जाहिर हो जाते हैं इस मसले कि अली को भी फिक्र हो रही है कि अब्बास अब्बास जो मुझे चाहिए हर माहौल हर घर से नहीं मिल सकता, जबकि अली अली इमाम मासूम इमाम का एक आम मानने वाला कहता कि मैंने अली का नाम लिया तो मैं खुद मासूम जैसा बन गया। एक आम मानने वाला जिससे अली जिसका अली से फकत एक जबानी ईमान का रिश्ता मगर अपने आप को क्या समझने लगता, और वहां अली का खून जिसकी रगों में दौड़ने वाला जो अली के जिगर का टुकड़ा होगा लहमहू लहमा अली व दमहू दमा अली हम कह सकते, जिसका खून अली का खून और जिसका गोश्त अली का गोश्त होगा, अली उसके बारे में भी फिक्रमंद है उसके बारे में भी, और मोमिन अपने बारे में भी फिक्र कि बस हमने अली का नाम लिया अब तो कोई भी गुनाह कर ले हम रहेंगे पाको पाकीजा हम जाएंगे सीधे जन्नत। लेकिन अली बता रहे कि जिसकी रगों में मेरा खून और जिसका गोश्त मेरा गोश्त उसके बावजूद वो वैसा नहीं हो सकता जैसा मैं चाह रहा हूं जब तक कि बीवी भी ऐसी ना हो यानी माँ भी ऐसी ना हो। यही वजह है कि इतने घरानों में उम्मुल बनीन का इंतखाब किया गया। अब्बास की विलादत की अब्बास के मैदान करबला में जानिसारी की तैयारी बहुत पहले से हो रही बहुत पहले से हो रही। करबला के मैदान के लिए हर एक कोई कुर्बानी तैयार कर रहा। तफसीली हालात तो जनाब अब्बास की रात की मजलिस में आप सुनेंगे, ये तो मकसद है अब्बास आपके सामने यहां आता, लेकिन दो चार जुमले मसाइब के बयान करना तो मेरी जिम्मेदारी। खुदा की कसम जब मैं सिर्फ एक जुमला अपने मौला हुसैन का सुनता हूं अब्बास तुम्हारे न होने से हुसैन की कमर टूट गई तो अंदाजा होता है कि कितना बाअजमत था ये शहजादा। हुसैन इमाम वक्त है, हुसैन मुश्किल कुशा के मुश्किल कुशा बेटे, या अली कहने से जो मसाइब दूर होते हैं या हुसैन कहने से भी वही परेशानियां दूर होती हैं। लेकिन अब्बास वो कि हुसैन का सहारा बन रहे हैं, और कैसा सहारा, एक आम मोमिन का मिजाज ऐसा कि नहजुल बलागा में अली को कहना पड़ा कि मेरी समझ में नहीं आता कि ये मेरे इमाम हैं या मैं इनका इमाम, मैं इनको हुक्म दूं या इनका हुक्म मेरे ऊपर चलेगा। लेकिन अब्बास कितना मोती, अब्बास कितना फरमा बरदार, एक बहादुर शख्स के लिए लड़ना कोई मुश्किल काम नहीं, एक बहादुर शख्स के लिए न लड़ना मुश्किल काम है, और खुसूसन उस वक्त कि जब बच्चों को प्यास से तड़पता हुआ देख रहा, और हर बच्चा ये भी खानदान अहले बैत में आपको नजर आए, हर बच्चा जब आता है आगे बढ़ तो अब्बास के दामन को पकड़ के कहता है चचा अब्बास मैं बहुत प्यासा हूं कहीं से पानी नहीं मिल सकता, और किसी से नहीं कह रहा है बच्चा अब्बास से कह रहा। देखिए एक छोटा सा बच्चा बाप का दामन पकड़ के इतनी सी बात कह ले तो बाप का जिगर टुकड़े टुकड़े हो जाता, मजबूर भी हो तो कहता है कि मैं जान को कुर्बान करके अपने बच्चे की ख्वाहिश पूरी करूंगा। अब्बास मजबूर नहीं थे ये तो मुझे यकीन है काबिल, एक मरतबा अब्बास की तलवार को हरकत में आने की इजाजत मिल जाती, क्योंकि ये जुमला भी मेरा नहीं है ये अब्बास ही का जुमला है। नौ मुहर्रम की से पहर आई, एक मरतबा उमर साथ की फौज आगे बढ़ने लगी और इतना करीब आ गई खेमों के कि घोड़ों की टापों से जो गर्द बुलंद हो रही है वो सैदानियों के खेमों में पहुंच रही है। एक मरतबा हुसैन ने सर उठाए और आवाज से भैया अब्बास इधर आओ, और अब्बास तो कब से तैयार है, ये बेहया फौज इतना करीब आ गई एक मरतबा मेरा मौला हुक्म दे तो अब्बास दिखा देगा अपनी शुजात। हुसैन ने कहा अब्बास तुम जाओ हमारे साथ के पास और जाके कहो कि हमें एक रात की मोहलत चाहिए। अब्बास जैसा शेर एक मरतबा घबरा गया, मौला मैं हमारे साथ से जाके दरख्वास्त करूं, कहा कि हाँ ये मेरा हुक्म, तलवार चलाने का हुक्म देते अब्बास के लिए कोई परेशानी न थी, लेकिन एक ऐसे शख्स के लिए अपने ऐसे दुश्मन से जाके दरख्वास्त करना, और बाब आजा जो इंसानी नफ्सियात को जानते हैं उन्हें पता है कितना बड़ा इम्तिहान, ये कितना बड़ा इम्तिहान है। लेकिन इमाम का हुक्म है, अब्बास का सर झुक गया, मौला मैं राजी हूं ये कह के अब्बास चले। लेकिन हुसैन आवाज देते हैं भैया हबीब और फुरैद तुम दोनों भी मेरे अब्बास के साथ साथ जाओ, ऐसा ना हो कि मेरे शेर को जलाल आ जाए, ये रात की मोहलत तो लेना। अब एक मरतबा हबीब अब्बास के दाई तरफ और बुरैर हमदानी अब्बास के बाई तरफ साथ साथ चल रहे हैं। हबीब ने एक मरतबा बुरैर से कहा बुरैर तुम्हें याद है जिस दिन मेरे मौला ने अब्बास की माँ से शादी की थी हम भी तो उस निकाह की महफिल में थे, अली बार बार क्या कह रहे थे,
बुरैर ने कहा, हबीब मुझे अब तक मेरे मौला का जुमला याद है, बार बार कह रहे थे कि अब मुझे अपना वो वारिस मिलेगा, वो जानशीन मिलेगा जो मेरी बहादुरी का वारिस होगा। बस इतना सुनना है, अब्बास ने कंगड़ाई ली, घोड़े की रिकाबे टूटने लगी। चचा हबीब, चचा बुरैर, आका शज्जान नहीं, आप मुझे जोश दिला रहे हैं, एक मर्तबा आका से इजाजत दिलवा दीजिए, अगर कल शाम तक दारुल अमारा पे आका का आलम न लहरा रहा हो तो मुझे अब्बास न कहिएगा। अब्बास कह रहे हैं एक मर्तबा इजाजत मिल जाए तो देखना कि अब्बास किस तरह से हुसैन के लिए दारुल अमारा फतह करता है। यही तो अब्बास की शजाअत थी कि औरों को छोड़े उम्मुल बनीन को तो यकीन ही नहीं आ रहा कि मेरा बेटा भला कैसे मारा जा सकता है। मरवान कहता है कि बादे वाकया करबला, एक मर्तबा में बकरी के कब्रिस्तान के करीब से गुजरा, मैंने देखा महल्ले बनी हाशिम से एक सिया पोश बीबी बाहर आई और पहले तो सीधी कब्रे फातिमा पे गई, अपने आप को गिरा दिया। शहजादी, मैं आपको आपके बेटे अब्बास का पुरसा देने आई हूँ, इसलिए कि एक मर्तबा नहीं कई मर्तबा फातिमा ने कहा अब्बास तू मेरा बेटा है, अब्बास तू मेरा फर्जंद है। हसन हुसैन के साथ फातिमा का तीसरा बेटा है अब्बास। एक मर्तबा को अपने आप को इस सियापोश बीबी ने फातिमा की कब्र पे गिराया। शहजादी, मैं आपको आपके बेटे अब्बास का पुरसा देने आई हूँ। मरवान कहता, मैंने किसी से पूछा ये कौन सियापोश बीबी है, कहा नहीं पहचाना, ये अली की बेवा है, ये अब्बास से अलमदार की माँ है, उम्मुल बनीन इनका नाम है। लेकिन हाय उम्मुल बनीन, चार जवान बेटे थे, इसलिए अरब की औरतें फखर के साथ और रश के साथ कहा करती थी उम्मुल बनीन बेटों की माँ। करबला में चारों बेटे जब मारे गए तो अब उम्मुल बनीन कहती है कि ऐ मदीने की औरतों, मुझे उम्मुल बनीन ना कहा करो, मेरे वो बेटे ही ना रहे। मरवान कहता है, मैंने एक मर्तबा देखा कि उम्मुल बनीन ने अपना चेहरा उठाया, करबला का रुख किया, आवाज दिया, बास बेटा लोग मुझे आके तेरा पुरसा देते हैं और कहते हैं उम्मुल बनीन तेरा बेटा मारा गया, लेकिन तेरी माँ को यकीन नहीं आता है, तेरी माँ को यकीन नहीं आता है, मेरे अब्बास जैसे शेर को कौन मार सकता है, अरे किसमें इतनी हिम्मत, तेरी माँ को यकीन नहीं आता है। लेकिन नहीं, तेरी माँ यकीन कर भी लेती है मेरा अब्बास मारा गया, कभी यकीन करती है जब वो सुनती है सकीना के तमाचे लग गए, ज़ैनब की चादर छिन गई, सैयद सज्जाद के कोड़े पड़े, अगर अब्बास जिंदा होता तो ना चादर छिन सकती थी ना कोड़े लग सकते थे। मातम हुसैन।